हेलो दोस्तों, वेलकम टू इन्फो ट्रेड यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में लेथ मशीन के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये दोस्तों टॉप 15 क्वेश्चन है जो हर एग्ज़ाम में आ जाते हैं। आपके आने वाले एग्ज़ाम हैं, जो आपके एग्ज़ाम हो चुके हैं, उनमें काफ़ी बार एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन देखे गए हैं। तो दोस्तों आप वीडियो जो है शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें। यदि आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों नीचे रेड कलर का बटन है, उसे क्लिक करके बेल आइकन को क्लिक करें, तभी आपको हमारी टेक्निकल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। डेड सेंटर का पॉइंट एंगल कितना होता है? तो ए में है ऑप्शन 90 डिग्री, बी में है 60 डिग्री, सी में 30 डिग्री, डी में है 45 डिग्री। तो इसका आंसर हो जाएगा बी 60 डिग्री। तो डेड सेंटर का पॉइंट एंगल 60 डिग्री का होता है। इसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 2 देखें। लेथ बेड कौन सा लोड सहन करता है? तो लेथ बेड जो दोस्तों ऑप्शन में देखें, सबसे पहले आप ए में दिया है टेंसाइल, बी में दिया है चाल, सी में गति, डी में उपरोक्त कोई नहीं। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा ए, टेंसाइल स्ट्रेंथ जो है सहन करता है। ठीक है, तो ये 2 नंबर का क्वेश्चन पर्सन जो है क्लियर हुआ। इसके बाद है थर्ड क्वेश्चन है लाइव सेंटर जॉब के साथ क्या क्रिया करता है? ए है ऑप्शन में स्थिर रहता है, बी ऑप्शन में घूमता है, सी ऑप्शन में चलता है और डी ऑप्शन में दिया है उपरोक्त कोई नहीं। तो यहाँ थर्ड का आंसर हो जाएगा बी, घूमता है। जो भी लाइव सेंटर लेथ मशीन पर लगाया जाता है तो वह जो है दोस्तों जॉब के साथ भी घूमता रहता है। ठीक है, 1 नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसके बाद है फोर्थ क्वेश्चन, किस प्रकार की छड़ को पकड़ने के लिए कौन सी युक्ति प्रयोग लाई जाती है? तो ए ऑप्शन में थ्रीजा चक्र, बी ऑप्शन में फोरजा चक्र, सी है कोलैट चक्र, डी है उपरोक्त कोई भी। तो फोर्थ का आंसर हो जाएगा सी, कोलैट चक्र। दोस्तों ये कोलैट चक्र लिखा है, इसको आप मिला के लिखें तो ये होता है दोस्तों कोलैट चक्र। इसको जो है दोस्तों आप अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं क्वेश्चन को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे हैं। तो कोलैट चक्र दोस्तों आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस तरह का कोलैट चक्र होता है जिसमें पतली जो भी छड़ होगी हमारी, जिसका डाया कम होगा, उसको आसानी से पकड़ा जा सकता है, जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। इसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन है प्रश्न नंबर 5 में देखें, लेथ के लीड स्क्रू में कौन सी थ्रेड बनी होती है? काफ़ी बच्चों को ये याद भी होगा, तो मैं पहले आपको ऑप्शन बताता हूँ। ए ऑप्शन है स्क्वायर, बी ऑप्शन में एक्मे, सी ऑप्शन में बटरस थ्रेड और डी ऑप्शन में सी ऑप्शन में विटवर्थ थ्रेड, डी ऑप्शन में बटरस। तो ये सारी थ्रेड है, स्क्वायर, एक्मे, विटवर्थ और बटरस। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा बी, लेथ के लीड स्क्रू में एक्मे थ्रेड पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये लेथ मशीन से। इसके बाद है प्रश्न नंबर 6 देखिए आप 6, लंबी जॉब को बीच से लटकाने में कौन सी युक्ति सहारा देती है? ए ऑप्शन में स्वेंडल, बी ऑप्शन में कैरिज, सी में टेलीस्टोक, डी में स्टडी। तो यदि हमारा कोई जॉब लंबा है, जिसकी लेंथ ज़्यादा है, तो वहाँ दोस्तों हम उसका प्रयोग करेंगे स्टडी का। लेथ स्टडी रेस्ट जो होता है उसी का प्रयोग किया जाता है। जब भी कभी हमारा कोई लंबा जॉब होगा जिसकी लेंथ ज़्यादा होगी, वो बीच से उसको जो है सपोर्ट देने के लिए स्टडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। स्टडी रेस्ट के बारे में पहले एक वीडियो बनाई गई थी, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उसमें स्टडी रेस्ट के काफ़ी क्वेश्चन आपको समझाए गए थे। इसके बाद है दोस्तों 7 क्वेश्चन। तो प्रश्न नंबर 7 पे चलते हैं। 7 में दिया गया है कौन से चक द्वारा पकड़ने से जॉब स्वैत अलाइन हो जाता है? ठीक है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे। तो ए ऑप्शन में है फोरजा चक्र, बी ऑप्शन में मैग्नेटिक चक्र, सी ऑप्शन में थ्रीजा चक्र, डी ऑप्शन में उपरोक्त कोई नहीं। तो 7th का जो आंसर होगा वो होगा सी, थ्रीजा चक्र में। थ्रीजा चक्र को सेल्फ सेंट्रिक चक्र भी कहते हैं, ये भी आप याद रखें। और फोरजा चक्र को इंडिपेंडेंट चक्र कहते हैं। फोरजा चक्र दूसरे पर डिपेंड करता है और थ्रीजा चक्र में ऑटोमेटिकली जो वो हम बांधेंगे उसका सेंटर में बन जाता है। ये क्वेश्चन आप याद रखें और ये भी एग्जाम में आते रहते हैं। तो 7 क्वेश्चन हुआ कंप्लीट। इसके बाद चलते हैं 8 नंबर क्वेश्चन पे। 8 नंबर है सेंटर ड्रिल का एक और नाम क्या है? तो यहाँ सेंटर ड्रिल के बारे में पूछा गया है। अभी के हाल ही के एग्ज़ाम में जो आपका फारसी का एग्ज़ाम हुआ था, तो काफ़ी एग्ज़ाम में ये वाला क्वेश्चन भी रखा जा चुका है, तो आने वाले एग्ज़ाम में भी आ सकता है। तो ए ऑप्शन में कटिंग टूल, बी ऑप्शन में फेसिंग टूल, ये दोस्तों फेसिंग टूल लिखा है, सी ऑप्शन में कॉम्बिनेशन ड्रिल बिट और डी ऑप्शन में है टूल स्टील, ये ड्रिल लिखा है दोस्तों। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा सी, कॉम्बिनेशन ड्रिल बिट। और दोस्तों बताना चाहूँगा मैं, ये जो है क्वेश्चन जो बनाए गए थे लाइव वीडियो के लिए बनाए गए थे, लेकिन नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण लाइव वीडियो नहीं बन पा रही है। तो कोशिश करूँगा मैं आने वाले टाइम में लाइव वीडियो बन सके। इसके बाद है 9 क्वेश्चन, टेलीस्टोक का प्रयोग किस लिए किया जाता है? ए ऑप्शन में जॉब को सहारा देने में, बी ऑप्शन में जॉब की गति में, सी ऑप्शन में जॉब को पकड़ने में, डी ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 9 का आंसर हो जाएगा ए, जॉब को सहारा देने में। टेलीस्टोक जो लेथ मशीन पर प्रयोग किया जाता है, लेथ के जो साइड में लगा होता है दोस्तों, आपने देखा होगा, लेथ मशीन देख सकते हैं आप ये। तो यहाँ था टेलीस्टोक का जो है केवल जॉब को सहारा देने के लिए किया जाता है। ठीक है,
इसके बाद है 10 क्वेश्चन है ये दोस्तों किस लिखा है, किस धातु की टर्निंग में लंबे चिप्स निकलते हैं। ए ऑप्शन है माइल्ड स्टील, बी है कास्ट आयरन, सी है ब्रास, डी है निकिल। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा 10वें का 10 का ए माइल्ड स्टील। माइल्ड स्टील का जो हमारा धातु होती है उसका जब भी हम कोई टर्निंग करेंगे, टर्निंग विधि आपको पता होगा, टर्निंग के बारे में वीडियो बनाई जा चुकी है तो उसमें आप डिटेल में जान सकते हैं। तो माइल्ड स्टील पे जब हम कोई टर्निंग करते हैं तो उसके जो चिप्स जो निकलते हैं, बर्स जो निकलती है वो लंबी लंबी निकलती हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद है 11 क्वेश्चन है कौन से चक प्रयोग एनीमिक जॉब को पकड़ने के लिए करते हैं। ए ऑप्शन में 3 चक्र, बी ऑप्शन में टेलीस्टोक, सी ऑप्शन में 4 चक्र और डी ऑप्शन में कोलहेड चक्र। अब काफ़ी बच्चे ढूंढ रहे होंगे कि इसमें फेस प्लेट नहीं दिया है, ठीक है। तो क्योंकि वैसे दोस्तों मैं बताता हूँ आपको, इसमें इस टाइप के 2 क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाते हैं। तो पहले इसका आंसर बता देता हूँ आपको। 4 चक्र में जो होगा हमारा स्क्वायर जॉब हो या फिर त्रिभुजाकार हो तो उसको आसानी से हम पकड़ सकते हैं 4 चक्र में, ठीक है। लेकिन दोस्तों एक क्वेश्चन स्पेशली आता है कि एनिमित आकार के जॉब को पकड़ने के लिए आप किस चक का प्रयोग करेंगे। यदि यहाँ पे फेस प्लेट ऑप्शन में दिया होता तो वो आंसर होता फेस प्लेट, ठीक है। अभी के लिए हम इस क्वेश्चन के अनुसार और ऑप्शन के हिसाब से दोस्तों हम सी ऑप्शन लगाएंगे आंसर इसमें 4 चक्र, ठीक है। ये याद रखें क्वेश्चन। तो इसी टाइप से जो है घुमा फिरा के क्वेश्चन आ जाते हैं जो बच्चों को कन्फ्यूज़ करते हैं। इसके बाद प्रश्न नंबर 12 देखें। ये लिखा है फिक्स्ड स्टडी किस पर फिट की जाती है। ए ऑप्शन में लेद बेड पर, बी ऑप्शन में टेलीस्टोक पर, सी ऑप्शन में स्पेंडल, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो 12वें का जो आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा लेद बेड पर। फिक्स स्टडी का जो प्रयोग किया जाएगा वो होगा लेद बेड पर। लेद बेड पर हम फिक्स स्टडी को फिक्स कर देते हैं, तभी हम उस पर जॉब को सपोर्ट कर सकते हैं उसके द्वारा। इसके बाद 13 क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा चैम्फरिंग का उद्देश्य है। ए ऑप्शन में शार्प कॉर्नर से बचाने के लिए, बी ऑप्शन है चूड़ी काटने से पहले, सी है होल व शाफ्ट को असेंबल करने के लिए, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो 13 का आंसर हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। चैम्फरिंग का उद्देश्य शार्प कॉर्नर से बचाने के लिए, यानी उसके जो एज होंगे उसको धार जो भी हमारी कॉर्नर पर धार बन जाती है उसको जो है चैम्फरिंग कर दिया जाता है, ठीक है। चूड़ी काटने से पहले भी चैम्फरिंग की जाती है, होल को किसी शाफ्ट में असेंबल करने से पहले भी चैम्फरिंग की जाती है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। 13 क्लियर हुआ। 13 के बाद है 14 क्वेश्चन है निम्न में से किस चक में जॉब को अधिक मजबूती से बांधा जाता है। ए ऑप्शन है 3 जबड़ा चक, बी 4 जबड़ा चक, सी 2 जबड़ा चक, डी है कोलहेड चक। तो 14 का आंसर हो जाएगा बी 4 जबड़ा चक। 4 जा चक में अधिक मजबूती से जॉब को बांधा जा सकता है, जिसे हम इंडिपेंडेंट चक बोलते हैं। ऊपर भी मैंने आपको बताया है। इसके बाद है लास्ट क्वेश्चन 15 क्वेश्चन निम्न में से किस, यहाँ दोस्तों किस लिखा है, निम्न में से किस का प्रयोग टूल टिप बनाने के लिए किया जाता है। तो इस तरह की दोस्तों कुछ मिसप्रिंट हो जाता है कभी कभी, जैसे यहाँ कस लिखा है तो यहाँ पर किस होगा। एग्जाम में भी इस तरह से आ जाता है तो आप उसको अपने आप ही समझें। तो क्वेश्चन मैं आपको दोबारा बोल देता हूँ एक बार। निम्न में से किस का प्रयोग टिप टूल बनाने के लिए किया जाता है। ए है स्टेलाइट, बी है सेरामिक, यहाँ सेरामिक होगा, सी ऑप्शन है सीमेंटाइट कार्बेट, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन का आंसर हो जाएगा डी इसका आंसर हो जाएगा 15वें का। तो उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। तो इस तरह के 15 क्वेश्चन थे। तो यदि आप वीडियो को लाइक शेयर करते हैं और चैनल को दोस्तों यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। और यदि आपने अभी तक हमारी टेक्निकल वीडियो नहीं देखी है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप हर तरह की टेक्निकल वीडियो देख सकते हैं। जो फिटर मशीनिस्ट टर्नर के जो स्टूडेंट हैं, मैकेनिकल ट्रेड्स हैं, उनके लिए काफ़ी जो है वीडियो बनाई जा चुकी है। तो चैनल में जाकर आप इस सभी वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। और अभी हाल ही में एक वीडियो बनाई थी हमने जो रेलवे के लिए बनाई थी, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप साइंस के जो है स्टडी कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो भी जल्दी ही साइंस की बनाई जाएगी, साइंस के टॉपिक पर। तो इस वीडियो में इतना ही था, नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे। चलिए दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।